दोस्तों हमारे पहाड़ी घर पे आज सुबह से हो रही थी जबरदस्त बारिश और इस बारिश ने मौसम को बना दिया एकदम दिल से महसूस करने लायक। तो हमने घर की छत पर तंबू सेट किया और इस सर्द हवा के बीच में एक छोटी सी खुशी जीने का प्लान बनाया, छोटू चूल्हे पे भुट्टा सेकने का। जब चूल्हे की आंच और बारिश की ठंडक एक साथ मिलती है तो हर चीज का मजा दोगुना हो जाता है। ये सिर्फ भुट्टा नहीं, एक पल का स्वाद था जो सीधा दिल को छू गया। ऐसे दिनों में खाना बनाना किसी रसोई का काम नहीं होता, ये एक जज्बा होता है, एक कनेक्शन होता है मिट्टी, मौसम और अपनों के साथ। प्रकृति में रह के हमने सीखा कि जब आप प्रकृति के साथ खुद को जोड़ते हो तो हर एक छोटी चीज भी एक नया त्योहार बन जाती है। और आज छत पे भुट्टा बनाना शायद जिंदगी के सबसे प्यारे लम्हों में से एक बन गया। मिलते हैं आपसे एक और कहानी के साथ।